जनवरी महीने का करंट अफेयर पार्ट 2 है ये, जनवरी 2021 का। और इसे हम शुरुआत करते हैं। तो ये पार्ट 2 है, पार्ट 1 पहले अपलोड हो चुका है, आप उसे जाके देख सकते हैं। यहाँ पहला क्वेश्चन है, विच कंट्री पार्लियामेंट हैज़ पास्ड मलाला यूसुफजई स्कॉलरशिप एक्ट ऑन जनवरी 5, 2021। तो इसका आंसर है अमेरिका, यानी कि यूएसए ने मलाला यूसुफजई स्कॉलरशिप एक्ट को पास किया है। ये स्टूडेंट को स्कॉलरशिप देने के लिए पार्लियामेंट ने इसे पास किया है, अमेरिकन पार्लियामेंट ने, यानी कि यूएसए ने। फिर हम बात करते हैं दूसरा क्वेश्चन, विच स्टेट हैज़ डिक्लेयर्ड बर्ड फ्लू एज अ स्टेट डिज़ास्टर ऑन जनवरी 6, 2021। तो केरल सरकार ने जनवरी 6 को जो है बर्ड फ्लू को एज अ स्टेट डिज़ास्टर के रूप में घोषित किया था। अगला है, विच इनिशिएटिव हैज़ IOC launched on January 6, 2021 to meet the need of local communities near its fuel station। तो इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन, IOC का फुल फॉर्म इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन है, और इसका जो इन्होंने जो है फ्यूल स्टेशन टू मीट द नीड ऑफ लोकल कम्युनिटीज़ नियर इट्स फ्यूल स्टेशन, तो प्रयास नाम का इन्होंने क्या किया था, इनिशिएटिव को लॉन्च किया था 6 जनवरी 2021 को। चौथा क्वेश्चन है, इन विच कंट्री अ न्यू एयरलाइंस नेम्ड फ्लाई बिग हैज़ स्टार्टेड ऑन जनवरी 6, 2020। तो इंडिया ने एक फ्लाई बिग नामक एक न्यू एयरलाइंस को लॉन्च करा है 6 जनवरी 2021 को। फ्लाई बिग काफ़ी इंपॉर्टेंट नाम है इसका, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आने का संभावना है। ये भी जो प्रयास जो था उसका, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला हम बात करते हैं, तो है विच विल सेकेंड एडिशन ऑफ खेलो इंडिया विंटर गेम विल बी हेल्ड एज अनाउंस्ड ऑन जनवरी 6, 2020। तो गुलमर्ग कहाँ है, कश्मीर के अंदर गुलमर्ग होगा इसका आंसर। फिर हम चलते हैं आगे, इन विच स्टेट हैज़ लॉन्च एम पेंशन ऐप ऑन जनवरी 7। तो इसका आंसर होगा मणिपुर। मणिपुर सरकार ने क्या किया है कि एम पेंशन ऐप नामक एक एप्लीकेशन को लॉन्च करा है। शायद हो सकता है पेंशन रिलेटेड ये एप्लीकेशन हो। आगे है, ऑन 7 जनवरी 2021 हु हैज़ बिकम द हेड ऑफ ह्यूमन राइट्स सेल क्रिएटेड बाय द इंडियन आर्मी। तो इसका होगा गौतम चौहान। गौतम चौहान जो है ह्यूमन राइट्स सेल का क्या है, हेड बनाए गए हैं गौतम चौहान, और क्रिएटेड बाय इंडियन आर्मी द्वारा जो ह्यूमन राइट्स सेल जो है इसे बनाया गया है, और उनका जो हेड है वो कौन है, गौतम चौहान। फिर हम आगे बात करेंगे, हु हैज़ अपॉइंटेड एज द न्यू हेड ऑफ गूगल क्लाउड एशिया पैसिफिक ऑन जनवरी 7। ठीक है, एशिया पैसिफिक न्यू अपॉइंटमेंट है ये, न्यू हेड ऑफ गूगल क्लाउड कहाँ, एशिया पैसिफिक। ऐसा नहीं कि पूरे विश्व के लिए, एशिया पैसिफिक के लिए जो है किसे बनाया गया है, तो करण बाजवा को। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि ये बहुत बड़ा पोस्ट है, और एक तरह से कह सकते हैं करण बाजवा को गूगल क्लाउड एशिया पैसिफिक का न्यू हेड बनाया गया है। अगला क्वेश्चन है, हु हैज़ अपॉइंटेड एज अटॉर्नी जनरल बाय द न्यू इलेक्टेड US प्रेसिडेंट जो बाइडन। तो मेरिक गारलैंड जो है अटॉर्नी जनरल बनाए गए हैं न्यूली इलेक्टेड US प्रेसिडेंट जो बाइडन ने। किसे बनाया है, अटॉर्नी जनरल, जिस तरह इंडिया में होता है उस तरह से मेरिक गारलैंड को जो है अटॉर्नी जनरल बनाया है। अगला है, हु बिकेम द फर्स्ट वीमेन मैच ऑफिशियल। फर्स्ट वुमेन मैच ऑफिशियल यानी कि इससे पहले कभी बनाया नहीं गया था, तो फर्स्ट वीमेन मैच ऑफिशियल इन मैन टेस्ट मैच, यानी कि पुरुषों का टेस्ट मैच में किसे पहला वीमेन मैच ऑफिशियल बनाया गया है जनवरी 9, 2021 को, क्लायर पोलोस्क। अगला है, व्हाट वाज द थीम ऑफ 16 परिवासी भारतीय सम्मेलन ऑर्गेनाइज्ड ऑन जनवरी 9, 2021।
तो इसका है कंट्रीब्यूशन टू सेल्फ रिलायंट इंडिया। जो थीम है कंट्रीब्यूशन टू सेल्फ रिलायंट इंडिया, थीम जो है याद रखना बहुत ज़रूरी है। फिर से यहाँ देखिए कंट्रीब्यूशन टू सेल्फ रिलायंट इंडिया कितना 16th प्रवासी भारतीय सम्मेलन, ठीक है। 16 प्रवासी भारतीय सम्मेलन जो है ऑर्गेनाइज होता है हर साल को जनवरी 9 को बनाया जाता है प्रवासी भारतीय सम्मेलन। और किसके याद में, क्योंकि इसी दिन जनवरी 9 को महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका से इंडिया आए थे, तो इसके याद में ही प्रवासी भारतीय सम्मेलन बनाया जाता है। ये 16वां प्रवासी भारतीय सम्मेलन है और इस बार जो थीम रखा गया था वो था कंट्रीब्यूशन टू सेल्फ रिलायंट इंडिया। आगे है हु टॉप्ड द एनुअल लिस्ट बिगेस्ट चैरिटी रिलीज्ड बाय क्रॉनिकल ऑफ फिलंथ्रॉपी। तो जेफ बेजोस जो है सबसे बिगेस्ट चैरिटी करने वाले कह सकते हैं एनुअल लिस्ट में टॉप नंबर पे हैं, यानी कि सबसे जो विश्व का सबसे रईस इंसान जो है सबसे ज़्यादा चैरिटी भी करता है। अगला क्वेश्चन है वेयर इज़ द बिंदु सागर क्लीनिनेस प्रोजेक्ट लॉन्च ऑन जनवरी 11, 2021। उड़ीसा जो है बिंदु सागर क्लीनिनेस प्रोजेक्ट जो है कहाँ, उड़ीसा में लॉन्च किया गया है। बिंदु सागर कोई यहाँ पे शायद नदी है, उसे क्लीन करने का जो एक प्रोजेक्ट है उसके लेकर ये उड़ीसा सरकार ने इस प्रोजेक्ट को लॉन्च करा। आगे है हु हैज़ लॉन्च इनिशिएटिव नोन एज योर कॉन्स्टिट्यूशन। किस सरकार ने इनिशिएटिव किया है नो योर कॉन्स्टिट्यूशन, यानी अपने संविधान को जानो। तो जनवरी 11 को इसे लॉन्च किया गया है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने इनिशिएटिव ये लॉन्च किया है। इन विच स्टेट इंडियाज़ फर्स्ट फायर पार्क हैज़ बीन सेटअप ऑन 11 जनवरी 2020। तो फायर पार्क, ठीक है, फायर पार्क, ये क्वेश्चन शायद कई बार एग्ज़ाम में आया है एसएससी के एग्ज़ाम में कि इंडिया का पहला फायर पार्क कहाँ किस स्टेट ने लॉन्च करा है, तो ये है उड़ीसा। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है, हो सकता है आने वाले एग्ज़ाम में पूछा जा सकता है। अगला है वेयर विल इंडियाज़ फर्स्ट इंडोर स्की पार्क सेटअप अनाउंस ऑन जनवरी 11, 2020। तो कुफरी में क्या है कि इंडिया का पहला इंडोर स्काई पार्क जो है इसे बनाया गया है। कुफरी कहाँ है, कुफरी जो है हिमाचल प्रदेश में है, कुफरी शिमला के बगल में। तो कह सकते हैं कि स्की पार्क जो है कहाँ बनाया गया है, वो ये इंडिया का पहला इंडोर स्की पार्क है। स्की पार्क जहाँ पे आप कह सकते हैं कि बर्फ़ में एक खेल होता है उसको लेकर ये बनाया गया है पार्क। तो कुफरी जो है हिमाचल प्रदेश। अगला है हु हैज़ बीन चूजन एज द फोकस कंट्री एट 51st इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल ऑफ इंडिया जनवरी 12 बांग्लादेश। तो बांग्लादेश को क्या किया गया कि फोकस कंट्री चूजन किया गया है 51st इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल ऑफ इंडिया में, बांग्लादेश को फोकस कंट्री के रूप में। ये जनवरी 2021 का न्यूज़ है। आगे है इन विच स्टेट इंडिया हैज डिस्कवर्ड इस लिथियम रिजर्व। तो कर्नाटक में जो है लिथियम रिजर्व मिलने का डिस्कवरी किया है इंडियन गवर्नमेंट ने। तो किस स्टेट में, तो कर्नाटक में एक कोलार गोल्ड फील्ड भी है, KGF, जिस पे एक फिल्म भी बना है। तो यहाँ कह सकते हैं कि गोल्ड के बाद लिथियम बहुत बड़ा यहाँ पे देखने को मिला है। लिथियम मेनली जो है बैटरी वगैरह बनाने में काम आता है, सेल वगैरह बनाने में काम आता है। अगला है हु हैज़ बीन अपॉइंटेड एज द हेड ऑफ द एम्पावर्ड पैनल कंस्टिट्यूटेड फॉर द कोविड-19, RS शर्मा। तो RS शर्मा को क्या किया गया है, अपॉइंट किया गया है एज अ हेड किसमें, ऑफ द एम्पावर्ड पैनल कंस्टिट्यूटेड फॉर कोविड-19, RS शर्मा। आगे हम बात करेंगे हु लॉन्च द खादी नेचुरल पेंट डेवलप बाय KVIC। ठीक है, खादी पेंट, देखो खादी पेंट जो है खादी नेचुरल पेंट जैसे हम घर में वगैरह लगाते हैं, उसी तरह से खादी नेचुरल पेंट जो है डेवलप किया है KVIC ने।
तो नितिन गडकरी साहब ने जो है, जो कि ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर भी हैं, उन्होंने इसे लॉन्च किया है, खादी नेचुरल पेंट। और शायद इससे क्वेश्चन आ सकता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये भी जो है, क्योंकि खादी इसे कई बार न्यूज़ में रहा है, लगभग सारी न्यूज़ चैनल ने इसे कवर भी किया था, तो हो सकता है कि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। आगे करते हैं, हु हैज़ बिकम द जॉइंट हाईएस्ट गोल स्कोरर इन द हिस्ट्री ऑफ फुटबॉल। तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो जो है, क्या हो गए कि जॉइंट हाईयर गोल स्कोरर हो गए। ये देखिए जनवरी 12 का न्यूज़ है, लेकिन अब जो है मौजूदा उन्होंने दुनिया में सबसे ज़्यादा गोल करने का विश्व रिकॉर्ड भी बनाया है। तो लेकिन 12 जनवरी को उन्होंने क्या किया था कि रिकॉर्ड को बराबर कर दिया था क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने, कि दुनिया में हाईएस्ट गोल स्कोरर। तो ये हो गया। आगे हम क्वेश्चन बढ़ते हैं, आगे क्वेश्चन की ओर। हाउ मेनी इंडियन कंपनीज हैव बीन इंक्लूडेड इन द हारून ग्लोबल 500 रिपोर्ट्स ऑन जनवरी। तो 11 देश जो है, 11 कंपनी जो है हारून ग्लोबल 500 रिपोर्ट्स में अपना मौजूदगी दर्ज करवाए थे। अगला है, इन विच गवर्नमेंट हैज डिसाइडेड टू डेवलप चंद्रभागा एंड तलासरी बीच ऑन जनवरी। तो उड़ीसा जो है चंद्रभागा और तलासरी बीच जो है कहाँ है, तो ये सब दोनों जो है उड़ीसा में है, और वहाँ की गवर्नमेंट काफ़ी अभी एक्टिव है। कई सारे जो है स्कीम या प्रोजेक्ट लॉन्च कर रही है। उसमें से चंद्रभागा और तलासरी बीच जो है डिसाइडेड टू डेवलप करने का, चंद्रभागा और तलासरी बीच को डेवलप करने का किसने, उड़ीसा सरकार ने ये फैसला किया है। अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अच्छा, ख़त्म हो गया है यहाँ का जो है, लगभग हमने 23 क्वेश्चन आज किए हैं। अगला वीडियो में हम जब तक जनवरी का ये चल रहा है, अभी जनवरी 13 ही आया है, तो जब तक जनवरी 31 नहीं आएगा तब तक हम इसे करते रहेंगे। और ये पार्ट 2 है, पार्ट 3 जल्द आने वाला है। तो बने रहिए इस चैनल के साथ, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, और मिलते हैं हम अगले वीडियो में।